समझ गया, कोई बात नहीं। आप 2 घंटे में आइए, गाड़ी तैयार मिलेगी। ओके चलो अब इसे संभाल कर गैरेज के अंदर पार्क कर देते हैं। बड़ी महंगी गाड़ी है, मजबूत है, खर्चा किए ले। तो ऑमलेट बना डाला। पीछे पीछे और पीछे। अब ठीक है, थोड़ा सा आगे। ओके डबल ऑमलेट बना डाला रे। लगता है बिल्ला अपन की चटनी बना कर रहेगा। ठीक है, हाँ भैया ठीक है। साइज तो ठीक है। ओके भैया, बाय भैया।